क्या आपने कभी सोचा है कि उबासी इतनी जल्दी फैलती क्यों है? अगर कोई आपके सामने उबासी ले तो कुछ सेकंड बाद आपको भी लेने का दिल करने लगता है। लेकिन ऐसा होता क्यों है? एक थ्योरी कहती है कि जब हम थके या बोर होते हैं तो हमारा दिमाग ज्यादा ऑक्सीजन मांगता है। अगर हम गहरी सांस नहीं लेते तो शरीर खुद ही एक लंबी सांस लेने के लिए हमें उबासी दिलाता है। लेकिन रुको, बात यहीं खत्म नहीं होती। उबासी लेने का रिश्ता हमारी सोशल बॉन्डिंग से भी है। रिसर्च बताती है कि जब हमारा कोई दोस्त या फैमिली मेंबर उबासी लेता है तो हम भी अनजाने में कॉपी कर लेते हैं। यह हमारी हमदर्दी और कनेक्शन का संकेत है। और मजेदार बात यह है कि सिर्फ उबासी के बारे में सुनकर या पढ़कर भी लोगों को उबासी आ जाती है। अगर आपने भी अभी अभी उबासी ली तो कमेंट में लिखना मत भूलना।